बहुत बहुत मुबारक हो। सच की जीत हुई है और झूठ की हार। दुश्मन अपना सर पीटेंगे बार बार। और मेरी इबादत ने साजिश कर दी तार तार। सूफी सर यहाँ आना, ये पकड़ो। बदतमीज। खबरदार जो मेरी हरकत जश्न मनाया, किसने अगर मेरी हरकत जश्न मनाया ना तो मैं तोड़ फोड़ कर दूंगी, सब खत्म कर दूंगी, तूफान ले आऊंगी इस घर में। खबरदार, खबरदार जो आइंदा से इस घर में तोड़ फोड़ करने की कोशिश की तो। ये मेरा बसाया हुआ घर है, जब खुद कमाओगी ना तब ये सब नाटक करना और अपना गुस्सा दिखाना। और क्यों जश्न नहीं मनाए? हाँ, आज हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी का दिन है। आखिर इबादत ने तुम पर फतेह हासिल की है। सुभान ने तुम्हारे मुंह पर तमाचा मारा है, वो भी सबके सामने। इबादत ने तुम्हें बेइज्जती का थप्पड़ रसीद दिया है, तो जश्न तो बनता ही है ना मन्नत। अल्लाह तुम्हें और हौसला दे। क्या दम दिखाया है तुमने कोर्ट में, दुश्मनों के तो पसीने छूट गए। नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। तुमने आज मेरा सर फख्र से और ऊंचा कर दिया कि तुम मेरी बेटी हो। मेरी नहीं अम्मी, आपकी असली बेटी मैं हूँ। इबादत को आपकी सौतन ने पैदा किया है अम्मी। आज आपकी बेटी की जीत नहीं, आपकी बेटी की हार हुई है। अपनी सौतेली बेटी की जीत का जश्न मत मनाइए, अपनी बेटी की हार का दुख मनाइए। और वो बेटी मैं हूँ, मैं हूँ। मेरी बेटी हो नहीं मन्नत, तुम मेरी बेटी थी, समझे? तुम मेरी बेटी थी तुम। अरे मैंने तो तुम्हें उसी दिन से अपनी बेटी समझना बंद कर दिया था जिस दिन तुमने इबादत का घर उजाड़ने की कोशिश की। मैंने एक लम्हे के लिए भी उसके बाद तुम्हें कभी अपनी बेटी नहीं माना। और रही बात तरस खाने की, तुम जल कर मरने वाली थी। तुम्हारी जगह अगर कोई जानवर भी मुसीबत में होता ना तो मेरी आंखें भर आती। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है ना कि मैं जानवर को अपनी औलाद समझ लूंगी। तुम तो जानवर कहलाने लायक भी नहीं हो। अम्मी इबादत, देखो अपने आप को, देखो इसे। तुमको जरा सा गलत क्या बोल दिया? इबादत को तुम्हारे लिए बुरा लग रहा है। तुम मेरी बेटी कहलाने लायक हो? हाँ, तुम जैसी बेशरम बेहया जिसने अपनी बहन के शौहर पे गलत नजर डाली, जिसने सुभान के साथ नाजायज रिश्ता बनाने की कोशिश की, वो मेरी बेटी हो ही नहीं सकती है। मेरी सिर्फ और सिर्फ एक बेटी है और वो है इबादत। तुम जैसी बेशरम बेहया के साथ मेरा कोई रिश्ता नहीं। बस अम्मी, अपनी बेटी के बारे में ऐसा कैसे बोल सकती है आप? हाँ, अरे तेरे बारे में हम क्या, पूरा शहर बोलता है। मेरी इबादत ने अगर तेरी इज्जत की हिफाजत ना की होती ना, तो तूने जो हरकत की है ना, उसके बाद तेरे मुंह पर कालिक मल देनी चाहिए। कैसी बेशरम बेगैरत है तू, तेरी आंखों में अपने गुनाहों के लिए शर्मिंदगी तक नहीं है। किस मिट्टी की बनी है तू? अरे तेरी जैसी के साथ बेटी का रिश्ता तो दूर, जान पहचान का रिश्ता भी नहीं रखना चाहेगा कोई। यही सजा है तेरे लिए, न तुझे कभी प्यार मिलेगा और न ही तुझे नफरत मिलेगी। इतना अकेली हो जाएगी ना तू कि अपने साए को भी तरसेगी। सुना तूने? दुआ की बेटी कितनी ही चालाकियां क्यों ना कर ले, पर पल्ला मेरी इबादत का ही भारी रहा। दुआ की बेटी छटपटाती रह गई और मेरी इबादत ने इतने सलीके से उसे धूल चटा दी। मुझे तुम पे फख्र है इबादत।